बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सल्लू पंजाबी तरफों सल्लू पंजाबी फैमिली नू अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल। उम्मीद करना वा तुसीं हैरो आफियत दे नाल होवोगे। मेरी तुसीं पिछली वीडियो वेखी सी सिटी वाक दे उत्ते, ठीक है। तो उदों मैं जो है ना वाटर फाउंटेन का जो ही ना वो बनानी ही वीडियो, लेकिन जो है ना उस दिन चलिया कोई नहीं सी है, ठीक है। तो अज जो है तुहानूं मैं आया वा स्पैशल उहदे वास्ते ही, ठीक है। अपनी सल्लू पंजाबी फैमिली नूं जो है ना वाटर फाउंटेन विखावांगा इत्थे, ठीक है, वाटर शो, ठीक है। तो यह मेरे पिछे वेखो तुसीं जेह्ड़े चिट्टे चिट्टे रंग दे वो बने ने ना, चिट्टे रंग का जो बार्डर वगैरह बनया, इत्थे पूरी वीडियो भी चलती है, ठीक है। तो इंशाअल्लाह 5 मिनट रह गए ने चलने वाला है, ठीक है। तुहानूं विखाना वा, ठीक है। तो इंजॉय करो तो फिर इंशाअल्लाह मिलते हैं, ठीक है। 2 मिनट रह गए शुरू होने च।
हाँ जी वेख लिया होना है वाटर शो उम्मीद करना वा तुहानू पसंद आया होएगा ठीक है तो यह हजे सिटी वॉक का जो है ना वाटर शो ठीक है तो मैनू तो बड़ा पसंद आया है क्योंकि वेखो तुहाडे सामने जो है ना वो एक पूरा एक शो वीडियो चलाते हैं पूरी दीवारों के उत्ते ना चिट्टिया कलर जो दीवार हैं वो पूरी वीडियो चलाते हैं थले पानी जो ना वो होंदा है ठीक है तो हर घंटे बाद जो है ना चलता है ठीक है तो उम्मीद करना वा तुहानू पसंद आएगा दवो हुण सलू पंजाबी नू इजाजत तो प्लीज़ लाइक शेयर सबसक्राइब करना ना भुल्लिओ ताकि मैं इस सफ़र नू होर अगे लैके तुर सकां पाकिस्तान जिंदाबाद।